एक छोटा सा अंडा फ्रिज के बिल्कुल कोने में अकेला पड़ा था। रोज वो देखता था, बाकी अंडे उठाए जाते, उसे किए जाते, पर उसकी बारी कभी नहीं आई। एक दिन वो धीरे से रो पड़ा, क्या मैं कभी किसी के काम आ पाऊंगा? उसके आंसू जैसे कह रहे थे, बस एक मौका दे दूं, चाहे ऑमलेट बनाओ या कुछ और। पर कोई उस तक नहीं आया। फ्रिज का दरवाजा धीरे से बंद हो गया और अंडा उस रात चुपचाप रोता रहा, अकेला, भूला हुआ।